मैं हूँ अदरक, सूखी खांसी को शांत करने में मदद करता हूँ। शहद के साथ 2-3 बार दिन में लें और देखिए कैसे खांसी में राहत मिलती है। मैं हूँ तुलसी, गीली खांसी में मेरे पत्ते उबालकर हल्दी के साथ पिएं। मैं कफ को बाहर निकालता हूँ और गले में शांति लाता हूँ। मैं हूँ हल्दी, गीली खांसी के लिए मेरे पाउडर को शहद और गर्म पानी में मिलाकर पिएं, आराम मिलेगा। मैं हूँ काली मिर्च, शहद के साथ मुझे 1/4 चम्मच लें और देखिए कैसे खांसी जल्दी खत्म हो जाती है। मैं आपके गले को राहत पहुँचाता हूँ। मैं हूँ पिपली, गीली खांसी के लिए शहद के साथ मिलाकर लें। मैं कफ को बाहर निकालता हूँ और गले को आराम देता हूँ, जिससे खांसी जल्दी शांत हो जाती है। मैं हूँ नमक, गर्म पानी में मुझसे गागल करें, गले की खराश और खांसी में आराम मिलेगा। मैं आपकी सूजन और जलन को कम करता हूँ।